भाइयों, मैं तुम्हारा दोस्त पलविंदर। ये मेरे चूतिया दोस्त मेरे को ले आए वाटरफॉल बोल के। वाटरफॉल यहाँ पे सूखा पड़ा है चारों तरफ, कोई नहीं है। बंदा ना पर मार रहा है ना बंदी पर मार रही है, चूतिया बना रहे हैं। पेपर पीने के मकसद से देखो कहाँ ले आए भाई। जिंदगी झांट कर देंगे ये तो। दोस्त के नाम पे कीड़े हैं ये। पपलू गुप्ता कितना है दुखता। हाँ भाई मंडी टॉप की रंडी। हाँ भाई पवन, ये हमारा जसमानक, ब्लैक जसमानक। आपने कोरा जसमानक देखा होगा, आप ये काला जसमानक देखें।